हेलो दोस्तों, हमारे इलेक्ट्रिशियन प्लम्बर में आपको स्वागत है। हमारा ये सीवर लाइन और लाइटिंग शेड मैंने इंडियन जाम किया हूँ। यहाँ पर मैं पहले और उस पर मसाला डालता हूँ, रेता डाल के उसके बाद इस पर अपना बराबर करेंगे 1.5 इंची छोड़ के, फिर इसको इसके ऊपर टाइल्स का मार्जिन छोड़ देंगे।